हमारे इस YouTube चैनल के सेगमेंट फास्ट न्यूज में आप तमाम का इस्तकबाल है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं कम मिनटों में बहुत ज्यादा खबरें। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज की ताजा तरीन खबरें। दामाद के लिए 100 तरह के पकवान, तेलंगाना के खानदान की मेहमान नवाजी। आमतौर पर जब नया दामाद त्यौहार पर ससुराल आता है तो उसके लिए मीठा 2-3 किस्म के पकवान तैयार किए जाते हैं, लेकिन अगर ये आंध्र प्रदेश हो तो खास तौर पर संक्रांति त्यौहार पर नए दामाद के लिए कई अक़साम के खाने तैयार किए जाते हैं। इसी रिवायत को अपनाते हुए तेलंगाना के जिले वनपर्ती के कुत्ता कस्बे से ताल्लुक़ रखने वाले जोड़े स्नेहा और सुरेश ने अपने दामाद निखित के लिए खास दावत का एहतमाम किया और उसे हैरान कर दिया। इस जोड़े ने अपनी बेटी सिंधु की शादी गुज़िश्ता महीने वरंगल शहर के निखित से की थी। चूँकि शादी के बाद ये इनका पहला दशहरा का त्यौहार था, इस मौके पर उन्होंने रिवायती अंदाज में मुख्तलिफ किस्म के लजीज खाने तैयार करके दामाद की खूब तवाज़ो की। इस खानदान ने अपने दामाद के लिए 100 किस्म के पकवान किए। बारीक चावल के साथ मुफ्त थैली की सरबराही पर रोक, इंतखाबी शेड्यूल की इजराई के बाद हुकूमत का फैसला। तेलंगाना में 10 साल के बाद नए राशन कार्ड जारी किए गए हैं। पुराने राशन कार्ड में अरकान खानदान के नए नामों को भी शामिल किया गया है। इसके अलावा हुकूमत ने पुराने राशन कार्ड के अलावा नए राशन कार्ड पर बारीक चावल तकसीम करने का फैसला किया है, जिसके साथ एक थैली भी मुफ्त देने का ऐलान किया गया था, जिस पर चीफ मिनिस्टर और वज़रा की तस्वीर हैं। ताहम रियासत में मुकामी इदारों के इंतखाबात के शेड्यूल जारी होने के बाद मुफ्त थैली तकसीम करने का इम्कान नहीं है। रेवंत रेड्डी हुकूमत ने इन बैग्स को कई ज़रूरियात की तकमील को पेश नजर रखकर तैयार किया था। हुकूमत ने प्लास्टिक पर काबू पाने के लिए ये बैग तैयार किया था। TGSRTC के नए वाइस चेयरमैन नागी रेड्डी ने MGBS और JBS का मुआयना किया। तेलंगाना स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉर्पोरेशन के नए वाइस चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर वाई नागी रेड्डी ने जुमे को हैदराबाद के MGBS और JBS बस स्टेशन का मुआयना किया। उन्होंने सफाई, पीने के पानी, सीटें, बैतुल खला, सिक्योरिटी समेत दीगर सहूलियात का जायजा लेते हुए ओहदेदारों को मुसाफिरों के लिए मजीद बेहतर माहौल फराहम करने की हिदायत दी। नागी रेड्डी ने इलेक्ट्रिक बसों के चार्जिंग स्टेशन और लॉजिस्टिक्स काउंटर्स का भी मुआयना किया और चंद बसों में सवार होकर सफाई और सीटों की हालत का जायजा लेते हुए मुसाफिरों से सहूलतों पर राय हासिल की। उन्होंने तमाम महकमों को हिदायत दी है कि बाहमी तालमेल के साथ काम करते हुए आइंदा दिनों में सहूलतों को मज़ीद वसअत दी जाए। पुलिस खिदमत आसानी से दस्तियाब कराने के इक़दामात। रियासत तेलंगाना में महकमे पुलिस आवाम के मसाइल को हल करने के लिए नए इक़दामात के तौर पर जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है ताकि शहरियों को खिदमत आसानी से दस्तियाब हो सके। माजी की तरह शिकायत दर्ज कराने के लिए पुलिस स्टेशन के चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपकी शिकायत पर एक्शन लिया गया है या नहीं मालूम करने के लिए FIR की कॉपी हासिल करने के लिए माजी की तरह बहुत से मराहिल से गुजरने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ सेलफोन के ज़रिए आप अपनी मतलूबा मालूमात हासिल कर सकते हैं। अगर कोई मसला है या आपके सामने कुछ बुरा हो रहा है तो आप किसी भी शक्ल में शिकायत दर्ज कर सकते हैं, जैसे SMS, WhatsApp, सेल या 100 नंबर पर डायल करके शिकायत करने की सहूलत फराहम कर रही है, जिस पर फ़ौरन कार्रवाई भी की जाएगी। ख़वातीन, माज़ूर अफराद, दायमी बीमारियों में मुब्तला अफराद, 15 साल से कम उम्र और 60 साल से ज़्यादा उम्र के अफराद को केस की तफ्तीश के लिए पुलिस स्टेशन जाने से छूट हासिल है। महकमे पुलिस ने तनहा सफ़र करने वाली ख़वातीन के लिए 12 मार्च 2024 को T-Safe नामी ऐप मुतारिफ किया है। इस ऐप में आपको अपना नाम, फ़ोन नंबर, जिस मुकाम पर आप जाना चाहते हैं और जिस बस या कार या टैक्सी में आप सफ़र कर रहे हैं, इसका रजिस्ट्रेशन नंबर दर्ज करना होगा। इसके बाद अगर आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करते हैं तो पुलिस रियल टाइम में आपके मुकाम की निगरानी करेगी। आप जिस गाड़ी में सफ़र कर रहे हैं वो अपनी सिमत बदलती है या हर 5 मिनट बाद भेजेगी। इंतबाही पैगाम का जवाब नहीं देती है तो पुलिस आपको मशकूक समझेगी। काफ़ी देर तक जवाब नहीं देते हैं तो ऐप में एक टिकट खुद ब खुद तैयार हो जाएगा और 100 डायल पर मालूमात भेजेगा। आपके फ़ोन के लोकेशन की बुनियाद पर मालूमात पुलिस स्टेशन या पुलिस की गश्ती गाड़ी को भेजा जाएगा जो मुतासरा के करीब होगा। पुलिस केस के इंदराज, पासपोर्ट के लिए दरख्वास्त देने के बाद इम्तिहान में सुस्ती और थाने में अफसरान के रवैये पर अक्सर अदम इत्मीनान पाया जाता है। तेलंगाना पुलिस ने इसके बारे में शिकायत करने के लिए सिटीजन फीडबैक सिस्टम मुतारिफ किया है। पुलिस स्टेशन में QR कोड स्कैन करें और फ़ोन पर फीडबैक फॉर्म के साथ एक वेब सफ़ा खुल जाएगा, जिसके बाद शिकायत कुरिंदे को अपनी राय दर्ज करनी होगी, जिसमें शिकायत, पासपोर्ट की तस्दीक, FIR, दिगर खिदमत, ट्रैफिक चालान वगैरह को मुंतखब कर सकते हैं। आवाम की तरफ से अपनी राय देने के बाद CID में सीनियर ऑफ एक्सीलेंस इन्हें जमा करता है। अवामी राय पर मुबन्नी कोताहियों के जरिए पुलिस में एहतसाब, खिदमत में शफाफियत और अफसरान की कारकर्दगी से आवाम का इत्मीनान बढ़ाने के लिए इक़दाम किए जाते हैं। नामपल्ली में दरगाह यूसुफैन के अतराफ व खिनाफ की सड़कों पर गंदे पानी की वजह से ज़ायरीन को पेश आ रही है मुश्किलात। नामपल्ली में तारीखी यूसुफैन दरगाह रहमतुल्लाहि ताला अलैहिमा के अतराफ की सड़कें गुज़िश्ता 8 दिनों से सीवरेज से भरी हुई हैं, जिससे ज़ायरीन और मुकामी लोगों को शदीद परेशानी का सामना है। 2 सड़कों पर मैनहोलों से बह जाने वाले गैर सेहतमंद सूरत हाल ने हज़ारों अफराद को मुतासर किया है, जिनमें ज़ायरीन, रिहायशी और मुकामी कारोबार शामिल है। गुल फरोश, इतर फरोश, खस्साब, खुर्दा फरोश और खाने पीने की दुकानें गैर सेहतमंद हालात से सबसे ज़्यादा मुतासर हैं।
यूसुफिन दरगाह का इलाका, जो अपने हैदराबादी खानों के लिए मशहूर है, आमतौर पर ज़ायरीन के एक मुस्तकिल सिलसिला देखता है। इस साल के शुरू में दरगाह के मरकजी दरवाजे के सामने कंक्रीट की सड़क बिछाई गई थी, तहाँ मुकामी लोगों के मुताबिक मेन होल्स और नक्कासियाब की पाइपलाइन की सफाई नहीं की गई। बहता हुआ सीवरेज एक बड़ी तशवीश का बाइस है, क्योंकि दरगाह में बुजुर्ग शहरियों, खवातीन और बच्चों समेत तमाम उम्र और अकायद के लोग आते हैं। पुराने शहर के मुस्तहिक खानदानों को डबल बेडरूम मकानात, वजीर पूनम प्रभाकर ने रुकन असम्बली मीर जुल्फ़िकार अली के साथ लेटर्स हवाले किए। हैदराबाद के पुराने शहर के मुख्तलिफ असम्बली हल्कों के मुस्तहिक खानदानों में डबल बेडरूम मकानात के ज़ेर इल्तवा अलॉटमेंट लेटर्स हवाले किए गए। डबल बेडरूम मकानात के अलॉटमेंट का मामला अदालत में ज़ेर दौरान मुकदमे की वजह से रुका हुआ था। इस मुकदमे की समाअत में अदालत की मंजूरी मिलने के बाद अब दोबारा अलॉटमेंट लेटर हवाले किए गए। चार मीनार, मलकपेट, याकूतपुरा और चंद्रान गुट्टा असम्बली हल्कों के मुस्तहिकीन में से चंद खानदानों को अलामती तौर पर मिनिस्टर क्वार्टर्स में मुनक्किदा तकरीब में डबल बेडरूम मकानात के अलॉटमेंट के दस्तावेजात हवाले किए गए। इस तकरीब में इंचार्ज वजीर हैदराबाद पूनम प्रभाकर, राज्यसभा के रुकन अनिल कुमार यादव, रुकन असम्बली चार मीनार जनाब मीर जुल्फ़िकार अली, मेयर ग्रेटर हैदराबाद GHMC विजयलक्ष्मी और दीगर मौजूद थे। GHMC की इस स्कीम के तहत जिले रंगारेड्डी महेश्वरम मंडल के मौजा मंखाल में डबल बेडरूम मकानात की तामीर की गई है। कलेक्टर रंगारेड्डी ने हैदराबाद जिले के 1730 मुस्तहिकीन की फहरिस्त जारी की और मंखाल फेज़ 2 प्रोजेक्ट में मकानात अलॉट किए। इस्तिफादा कुनंदगान की तफसीलात के मुताबिक हल्का असम्बली चार मीनार, हल्का असम्बली मलकपेट, हल्का याकूतपुरा और हल्का असम्बली चंद्रान गुट्टा के मुस्तहिकीन को दस्तावेजात हवाले किए गए। मज़कूरा असम्बली हल्कों के मुस्तहिकीन में अंबरपेट 134, बहादुरपुरा 294, बंदलागुड़ा 155, चार मीनार 209 और सईदाबाद 206, दीगर इलाकों के 28 शामिल हैं। 1024 इस्तिफादा कुनंदगान में से 75 खानदानों को पहले ही अलॉटमेंट किया जा चुका है। माबाकी मुस्तहिकीन को मुकामी दफ्तर तहसीलदार के जरिए दस्तावेजात फराहम किए जाएंगे। तेलंगाना में बारिश की पेशकाशी, आंध्र प्रदेश के मुख्तलिफ अजला में तूफानी सूरत हाल का इम्कान है। तेलंगाना पर भी इसका असर पड़ेगा, जहां महकमा मौसमियात ने आइंदा 4 दिन के दौरान मुख्तलिफ अजला में गरज चमक के साथ बारिश की पेशकाशी की है। महकमा मौसमियात के ज़राए ने बताया है कि इस मुद्दत के दौरान 40 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से तेज़ हवाएं चल सकती हैं, जबकि चंद मुकामात पर गरज चमक के साथ बारिश होगी। जिन अजला में 4 अक्टूबर को बारिश का इम्कान जाहिर किया गया है, इनमें आदिलाबाद, कुमरमभीम, आसिफाबाद, मंचिर्याल, निर्मल, निजामाबाद, पेद्दापल्ली, जयशंकर, भोपालपल्ली, मुलक, भद्राद्री कोत्तागुड़म, वरंगल, हनमकुंडा, विकाराबाद, संगारेड्डी, मेदक और कामारेड्डी शामिल है। आंध्र प्रदेश के 3 अजला में सैलाब का खतरा, रेड अलर्ट हुआ जारी। चौकस रहने इंतजामिया को चंद्रबाबू की हिदायत, बारिश से 4 हलाकतें। शुमाली साहिली आंध्र प्रदेश में जुमे की सुबह उड़ीसा के साहिल से गुजरने वाले समुद्री तूफान के असर से होने वाली मौसलाधार बारिश ने मौसाधारा और नागावाली दरियाओं में तुगयानी पैदा कर दी, जिससे नशीबी इलाके ज़ेर आब आ गए। विशाखापट्टनम साइक्लोन वार्निंग सेंटर के मुताबिक समुद्री तूफान ने गोलापुर के करीब उड़ीसा के साहिल को अबूर किया और इम्कान है कि वो उड़ीसा के अंदरूनी हिस्सों की तरफ शुमाली मगरिब रुख में आगे बढ़ते हुए आइंदा 12 घंटों में कम दबाव के निज़ाम में तब्दील हो जाएगा। समुद्री तूफान के ज़ेर असर शुमाली साहिली अजला में शदीद बारिश की पेशकाशी की गई है। श्रीकाकुलम, पार्वतीपुरम, मिनिम, विजयनगरम अजला और यानम में कहीं कहीं इंतहाई शदीद बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात ने इन तीनों अजला के लिए रेड अलर्ट जारी किया है, जहाँ 20 सेंटीमीटर से ज़्यादा बारिश हो सकती है और अचानक सैलाब का खदशा है। पड़ोसी उड़ीसा में शदीद बारिश की वजह से शुमाली साहिली आंध्र की नदियाँ भी तुगयानी पर हैं। वमसधारा में भारी बहाव से श्रीकाकुलम जिले के कई बस्तियां और खेत पानी में डूब गए। आंध्र प्रदेश स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी ने श्रीकाकुलम, मिनिम और विजयनगरम के अवाम को अलर्ट जारी किया है। श्रीकाकुलम जिले के कोटा बैरेज पर दूसरा सैलाबी इंतबाह जारी किया गया है। जुमे की सुबह बैरेज पर आमद व खराज 80,844 क्यूसेक रिकॉर्ड किया गया है। चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू ने शुमाली साहिली आंध्र में शदीद बारिश और तेज हवाओं की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल और 3 अजला में अचानक सैलाब के खतरे का जायजा लिया। उन्होंने अमरावती में अपनी सरकारी रिहाइशगाह से शुमाली साहिली अजला के कलेक्टर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस की। चीफ मिनिस्टर ने अजला की सूरत हाल के बारे में मालूमात हासिल की और ओहदेदारों को हिदायत की कि बरक़ी की फराहमी में किसी किस्म का खलल न आने पाए। उन्होंने कहा कि महकमा मौसमियात की जानिब से बाज़ इलाकों में सैलाबी खतरे की वार्निंग के पेश नज़र इंतजामिया को चौकस रहना होगा और आवाम को बर वक्त आगाह करना होगा। चीफ मिनिस्टर ने यह भी हिदायत की कि कंट्रोल रूम के जरिए आवाम को हर वक्त ज़रूरी सहूलियात फराहम की जाएँ। आंध्र प्रदेश में लाठियों से एक दूसरे पर हमला करने का मोहलिक जश्न, 2 भक्तों की मौत, 100 से ज़्यादा जख्मी। आंध्र प्रदेश के कर्नूल जिले के देवरगुट्टू गांव में जुमेरात की रात हर साल दशहरा के मौके पर मुनक्किद होने वाली बनी उत्सव के मौके पर खूनरेजी वाक़या पेश आया। आधी रात को देवी की शादी और जुलूस के दौरान देवी की मूर्ति को अपने अपने इलाके में ले जाने के मसले पर 2 ग्रुपों के अक़ीदतमंद आपस में मुतसादिम हो गए। दोनों तरफ के भक्त लकड़ियों से एक दूसरे पर टूट पड़े। इस तसादुम में 2 अफराद हलाक जबकि 100 से ज़्यादा जख्मी हुए, जिन्हें इलाज के लिए आधुनिक हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया।
वाज़ेह है कि देवरगुट्टू गांव में बनी उत्सव हर साल मनाया जाता है, जिसमें 3 गांव के भक्त एक तरफ और 7 गांव के भक्त दूसरी तरफ से मूर्ति की हिफाजत के लिए लाठियों से लड़ते हैं। इस खूंरेज़ रिवायत को देखने के लिए आसपास ही नहीं बल्कि दूर दराज इलाकों से भी हज़ारों अफराद आते हैं। आधार अपडेट की फीस में जबरदस्त इजाफा। मुल्क में हर काम के लिए आधार कार्ड अब लाजमी हो गया है। मरकजी हुकूमत ने आधार कार्ड में तब्दीलियों के लिए फीस वसूल करने का फैसला किया है। अब तक ये तब्दीलियां मुफ्त की जाती थी, लेकिन कल से फीस वसूल की जा रही है। आधार अपडेट के लिए आवाम को अब फीस अदा करना पड़ेगा। आधार में बायोमेट्रिक, आइरिस स्कैन अपडेट, थंब इम्प्रेशन की तफसीलात के अपडेट के लिए 125 रुपये अदा करना पड़ेगा। इन खिदमात के लिए पहले 100 रुपये फीस वसूल की जाती थी। इसमें 25 रुपये इजाफा करते हुए 125 रुपये वसूल की जा रही है। बैंकों में और ई सेवा मराकज़ पर 125 रुपये फीस के अलावा सर्विस चार्ज भी अदा करना होगा। इसके अलावा आधार कार्ड में तस्वीर, नाम और पता और तारीख़ पैदाइश, साथ ही मोबाइल नंबर के अपडेट के लिए 75 रुपये अदा करने होंगे। पहले इन खिदमात की फीस 50 रुपये हुआ करती थी, अब इसमें 25 रुपये का इजाफा कर दिया गया है। आधार से मुतल्लिक़ कोई भी अपडेट या खिदमत अब घर बैठे दस्तियाब होगी। आप अपने घर से ही आधार खिदमत हासिल कर सकते हैं। इसके लिए 350 रुपये अदा करने होंगे। ये खिदमत कल तक थी, इसमें अब दुगना इजाफा हो गया है। इसकी फीस को 350 रुपये से बढ़ाकर 700 रुपये कर दिया गया है। साथ में इसमें एक शर्त भी रखी गई है, एक घर में ज़ायद अफराद अपना आधार अपडेट के लिए दरख्वास्त देते हैं तो होम सर्विस दस्तियाब होगी। पहले शख्स को 700 रुपये अदा करना होगा। इसके बाद हर फर्द के लिए 350 रुपये वसूल किए जाएंगे। होम सर्विसेज के लिए फीस को बढ़ाकर 700 रुपये कर दिया गया है। साथ ही ऑनलाइन में भी खिदमत फराहम की गई है। आधार अपडेट के लिए ऑनलाइन में डॉक्यूमेंट्स अपडेट करते हैं तो ये खिदमत मुफ्त होगी। अगर आप आधार सेंटर जाकर इन खिदमत से इस्तेफादा करना चाहते हैं तो 75 रुपये अदा करना होगा। ऑनलाइन अपडेट भी 14 जून 2026 तक मुफ्त रहेगी। उसके बाद चार्जेस वसूल किए जाएंगे। UADAI ने बच्चों के मामले में राहत फराहम की है। 5 से 7 साल की उम्र तक बच्चों के आधार अपडेट को मुफ्त करार दिया गया था। अब 15 साल से 17 साल तक के बच्चों के बायोमेट्रिक अपडेट को मुफ्त करने का फैसला किया गया है। इसके लिए अब आधार सेंटर्स को फीस अदा करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। कारोबार शुरू करने के लिए फौरी 10 लाख रुपए खर्च के हुसूल की स्कीम मुतारिफ। गरीब और मुतवस्सित तबके की मुआशी तरक्की के लिए मरकज़ी हुकूमत की जानिब से मुतारिफ करता प्रधानमंत्री मुद्रा योजना स्कीम दूसरे बेहतरीन स्कीमात में एक अच्छी स्कीम है। इस स्कीम के जरिए ज़ाती तौर पर कारोबार शुरू करने के लिए 20 लाख रुपए तक कर्ज दिया जा रहा है। शुरू में इसकी हद 10 लाख रुपए थी। जारिया साल से इसकी हद को 20 लाख रुपए तक बढ़ाने का मरकज़ी हुकूमत ने फैसला किया है। मुद्रा योजना को शिशु, किशोर, तरुण 5 जुमरों में तकसीम करते हुए इसकी बुनियाद पर खर्च मंजूर किया जाएगा। शिशु जुमरे में 50,000 रुपये तक कर्ज दिया जाएगा। किशोर जुमरे में 50,000 से 5 लाख रुपए तक कर्ज दिया जाएगा। तरुण जुमरे में 10 लाख रुपए तक, जबकि तरुण 5 जुमरे में 20 लाख रुपए तक कर्ज हासिल करने की गुंजाइश फराहम की गई है। अगर कोई भी मुद्रा योजना स्कीम के तहत कर्ज हासिल करना चाहते हैं तो आपके करीबी सरकारी या प्राइवेट शोबे के बैंक में जाइए और दरख्वास्त दें। ताहम यह कर्ज RBI या NBSF माइक्रो फाइनेंस के मंजूर शुदा इदारों के जरिए मंजूर किए जाएंगे। अगर कोई किराना स्टोर, छोटी होटल या दूसरा और कोई कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो मुद्रा योजना के जरिए कर्ज हासिल कर सकते हैं। यही नहीं, कर्ज हासिल करने के लिए किसी जमानत देने की भी जरूरत नहीं रहेगी। कम शरह सूद पर यह कर्ज हासिल होगा। अदायगी की मुद्दत भी साजगार रहेगी। अगर जरूरी हो तो कर्ज की मुद्दत 12 महीने से बढ़ाकर 5 साल तक किया जा सकता है। मजीद भी सहूलत फराहम की जा रही है कि आप चाहे तो तयशुदा मुद्दत से पहले भी कर्ज अदा करने के लिए गुंजाइश रहेगी। इसके लिए कोई जुर्माना या जबरदस्ती बंद कराने के चार्जेस अदा करने की भी जरूरत नहीं होगी। 2 साल से कम उम्र बच्चों को खांसी की सिरप ना दें, मरकजी हुकूमत का मशवरा। मध्य प्रदेश के जिले छिंदवाड़ा में खांसी की दवा पीने से 11 बच्चों की मौत का वाक़या सामने आया, जिसने पूरे मुल्क को हिलाकर रख दिया। इस अफसोसनाक वाक़े के बाद मरकजी हुकूमत ने खांसी की दवा के इस्तेमाल के बारे में अहम हिदायत जारी की है। डायरेक्टोरेट जनरल ऑफ हेल्थ सर्विसेज ने वाज़ेह किया है कि 2 साल से कम उम्र बच्चों को खांसी की दवा बिल्कुल ना दी जाए, जबकि 2 से 5 साल के बच्चों को यह दवा सिर्फ एमरजेंसी की सूरत में और महदूद मिकदार में इस्तेमाल करने का मशवरा दिया गया है। इत्तलात के मुताबिक 7 सितंबर से 20 सितंबर के दरमियान छिंदवाड़ा जिले में तकरीबन 15 दिन के दौरान 9 बच्चों की मौत गुर्दों की नाकामी की वजह से हुई। इसी तरह के वाक़यात राजस्थान के जिले सेकर में भी रिकॉर्ड किए गए, जहां मुतासरा बच्चों ने कोल्ड्रेफ और नेक्स्ट्रो सिरप का इस्तेमाल किया था। इसके बाद मरकजी वजारत सेहत ने फौरी तहकीकात शुरू की। नेशनल सेंटर फॉर डिजीज कंट्रोल, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी और सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन समेत कई एजेंसियां छिंदवाड़ा पहुंची और बच्चों के इस्तेमाल शुदा खांसी की टानिक के नमूने जांचे। तहकीकात में ये बात सामने आई है कि दवाएं आलूदा नहीं थी और इनमें गुर्दों को नुकसान पहुंचाने वाले खतरनाक केमिकल्स डाइथिलीन ग्लाइकोल या एथिलीन ग्लाइकोल मौजूद नहीं थे।
इसके बावजूद DGHS ने नई हिदायत जारी करते हुए कहा है कि बच्चों में खांसी आमतौर पर बगैर दवा के भी खुद ब खुद कम हो जाती है, इसलिए सिर्फ मुनासिब नींद और एहतियाती तदाबीर से इलाज मुमकिन है। दूसरी जानिब मध्य प्रदेश हुकूमत ने भी रियासत भर में हॉस्पिटल्स को हिदायत दी है कि जुकाम और बुखार में मुब्तला बच्चों का खुद इलाज ना करें, बल्कि मरीजों को फौरन सरकारी हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाए। साथ ही डेक्स्ट्रोमेथोर्फन हाइड्रोब्रोमाइड सिरप की तकसीम पूरे इलाके में रोक दी गई है। कौमी शाहराहों पर मुसाफिरों की सहूलत के लिए QR कोड वाले साइन बोर्ड नस्ब करने की तैयारी। हुकूमत ने नेशनल हाईवेज पर सफ़र करने वालों की सहूलत और हिफाजत को बेहतर बनाने के लिए एक अहम इकदाम का ऐलान किया है। सड़क और शाहराहों की वजारत के मुताबिक नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी NHAI मुख्तलिफ शाहराहों पर ऐसे साइन बोर्ड नस्ब करेगी जिनमें क्विक रिस्पांस यानी QR कोड मौजूद होगा। इन बोर्ड्स पर प्रोजेक्ट की मुकम्मल मालूमात दस्तयाब होगी, जिससे मुसाफिरों को हर वक्त ज़रूरी मालूमात तक रिसाई हासिल होगी। इन बोर्डों पर कौमी शाहराह का नंबर, हाईवे का हिस्सा, प्रोजेक्ट की लंबाई, तामीर और देखभाल के औकात, हाईवे पेट्रोलिंग, टोल मैनेजर, प्रोजेक्ट मैनेजर, रेजिडेंट इंजीनियर, इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर 1033, NHAI फील्ड ऑफिस के राब्ता नंबर के अलावा करीबी सहूलियात जैसे अस्पताल, पेट्रोल पंप, शिवाजी खाने, पुलिस स्टेशन, रेस्टोरेंट, टोल प्लाजा, ट्रक पार्किंग, पंक्चर ठीक करने की दुकान और गाड़ियों के सर्विस या चार्जिंग स्टेशन की तफसीलात भी शामिल होंगी। NHAI का मकसद ये है कि ये QR कोड साइन बोर्ड न सिर्फ एमरजेंसी और मुकामी मालूमात तक रिसाई आसान बनाएं, बल्कि कौमी शाहराहों पर सफ़र करने वाले शहरियों का तजर्बा भी बेहतर करें और इन्हें शाहराहों के हवाले से मालूमात से आगाह करें। इन बोर्ड्स को ख़ास तौर पर सड़क के किनारे, रेस्ट एरिया, टोल प्लाजा, ट्रक लेबाई, हाईवे के आगाज़ और अख्ताम के मुकामात पर और दीगर अहम निशानात के करीब नस्ब किया जाएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की नज़र में आए। कोरोना की नई किस्म स्टेटस तेज़ी से फैलने लगे, WHO ने कहा। बरतानिया में कोरोना की नई किस्म स्टेटस तेज़ी से फैलने लगी है। नई अक़साम की अलामत कोविड की अलामत से मुमासिलत रखती है। तफसीलात के मुताबिक बरतानिया में कोरोना वायरस की एक नई किस्म स्टेटस पहुँच चुकी है, जो तेज़ी से फैल रही है और इंग्लैंड में रिकॉर्ड होने वाले नए केसों की बड़ी तादाद इसी से मुंसलिक है। UK के हेल्थ सर्विस एजेंसी ने बताया कि रवां साल अब तक कोरोना इन्फेक्शन की बुलंद तरीन शरह देखी जा रही है। अगस्त से मुतासरीन की तादाद दुगना बढ़ गई है। ये नया वेरिएंट, जिसे साइंसी तौर पर XFG और इसकी ज़ैली किस्म XFG.3 कहा जाता है, दरअसल ओमिक्रॉन का सब वेरिएंट है। स्टेटस में आम कोरोना अलामत जैसे बुखार, खांसी, गले की खराश और जायके या खुशबू में तब्दीली शामिल है। तहम मरीजों ने खास तौर पर एक तेज़ ब्लेड जैसी गले की खराश को नुमायां अलामत करार दिया है। UK हेल्थ सर्विस एजेंसी का कहना है कि अगरचे स्टेटस बरतानिया में ज़्यादातर नए केसों का सबब है, लेकिन मौजूदा डेटा ये जाहिर नहीं करता है कि यह वेरिएंट पहले से ज़्यादा खतरनाक या मुहलिक है। आलमी इदारे सेहत ने XFG को ज़ेर निगरानी वेरिएंट करार दिया है और अंदाज़ा लगाया है कि दुनिया भर में तकरीबन 60% नए केस इसी किस्म से मुंसलिक है। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और हमारे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब करते हुए इसके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे।